तो चैनल सब्सक्राइब करो वीडियो लाइक करो तुम्हारा मित्र दोस्तों ने शेयर करो हां अपनी चैनल में तुमने ધોરણ 3 થી 12 સુધીના વિડિયો તદ્દન ફ્રીમાં મળવાના છે ક્યાંથી મળશે તમારા આગળના ધોરણના વિડિયો એ હું તમને આગળ જણાવું પ્રશ્ન 1 અ સહી વિકલ્પ ચૂનકર પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીયે સભી સબ્જીયા કિસ્કે બીના અધૂરી હે તો આલુ કે બીના એટલે ઉસકો સરતાજ કિયા જાતા હૈ अनूठा शब्द का सही अर्थ लिखिए उत्तम फूल का समान अर्थ अर्थ लिखिए पुष्प प्रश्न एक ब प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए सूरज की किरणों से हमें क्या सिख मिलती है तो सूरज की किरणों से हमें जगना और जगाना सिख मिलती है दूसरा काफिला कहाँ जा रहा है काफिला बगदाद की ओर जा रहा है दुमदुमा गांव की क्या समस्या थी तो दुमदुमा गांव में पानी की कमी की समस्या थी बगिया में खुशबू कौन फैलाता है तो बगिया में फूल खुशबू फैलाता है આગળ વધ્યે વિદ્યાર્થી મિત્રો તો પ્રશ્ન 2 ભણિયે એ પહેલા ખાસ તમને જે વાત કરી કે ટણખી બાર ના વિડિયો તમારે જોવો હોય તો આપડી ચેનલમાંથી પણ મળશે અથવા તો તમારે સરળ રીતે મેળવા હોય તો આપડી એપ્લિકેશનમાંથી મળશે જે બે લાખ પંચાવન હજારથી પણ વધુ વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણો આ એપ્લિકેશનનો ઉપયોગ કરી રહ્યા છે જે ગૂગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી ગેમ ડાઉનલોડ થાય ત્યાં જઈને ડાઉનલોડ કરો તમારા મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો અને ચાર આંકડાનો ઓટીપી આવશે એટલે પેડ કોર્સમાં પેપર સેટ એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના પેપર ત્રણથી બારમાં જાવ ત્રણથી બારના વિડીયો તો તમારે જે ધોરણના વિડીયો જોવા હોય એ ધોરણમાં જે વિષયમાં જે તમે એના વિડીયો સ્વાધ્યાય અભ્યાસ બધું નિહાળી શકશો

बड़ोदरा में पहली बार गणेश जी की मिट्टी की प्रतिमा स्थापित समाचार किसके बारे में है तो समाचार गणेशोत्सव त्योहार में गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने के बारे में समाचार प्रसिद्ध हुए है गणेश जी की मूर्ति की ऊंचाई कितनी है तो 22 फुट ऊंची मूर्ति है गणेश जी की मूर्ति की ऊंचाई 22 फुट है ताड़फलिया युवक मंडल गणेश जी की कौन सी मूर्ति बना रहे हैं

વ્યવસ્થિત પીડીએ બનાવી મોકલવા વિનંતી કે જેથી કરીને આપણે સોલ્યુશન આપી શકીએ મંડીનું આ ચિત્ર છે તો એના પરથી આપણે સરસ મજાના પાંચ છ વાક્ય લખ્યા છે તો એ લખ્યું છે જો ય સબ્જી મંડી કા ચિત્ર હે સબ્જીયા की दुकान દુકાન સજી સજાઈ હે સભી ने સબ્જીયા फलों को રખે હુએ હે सब्जियां बेचने वाली औरत सब्जियां को टोकरियों में रखे हुए है औरत ठेले में रखी सब्जियां को नाप तोल कर रही है सब्जी मंडी से हमें फल और सब्जियां मिलती है यह चित्र सुबह सुबह में ग्राहक खरीदार के आने से पहले का है सब्जी बेचने वाले सुबह से अपने ठेले लगाकर व्यापार करने लगते हैं। फल एवं सब्जियां हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद जरूरी है त्यारछी जो आग बात नीचे दिए गए संज्ञा विशेषण और क्रिया वाले शब्दों को कोष्टक में लिखिए तो संज्ञा कौन कौन सी है नदी पहाड़ विशेषण कौन सा है सुंदर लाल क्रिया कौन सी है तो खाना और रोना प्रश्न पांच निम्नलिखित वाक्यों का मातृभाषा में अनुवाद कीजिए सरोवर के किनारे गीली जमीन थी सरोवर ना किनारे भीनी जमीन थी हम चांद के भांजे हैं अमित चांदा भाणिज छे हाथियों के झुंड में कुछ सरारती हाथी थे हाथियों तोफानी हाथी सरदार ने एक उपाय सोचा ससला न सरदारे एक उपाय विचारियो प्रश्न महावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए शीश झुकाना विनम्र होना हमें झुकी डालियों से शीश झुकाने की सीख मिलती है कोमल भाव बहाना सुंदर विचार प्रकट करना हवा के झोंके कोमल भाव बहाने की सीख देती है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए स्वच्छता मेरी पाठशाला मेरा गांव। तो मित्रों अपने निबंध लिखेलो चलो स्वच्छता स्वच्छता का महत्व तो जीवन में स्वच्छता का बहुत महत्व है स्वच्छता हमारी पहली सुंदरता है सबसे पहले व्यक्तिगत स्वच्छता जरूरी है शरीर को स्वच्छ रखने के लिए हम प्रतिदिन स्नान करें दांतों को स्वच्छ रखने के लिए प्रतिदिन ब्रश या मंजन करें, सप्ताह में एक बार नाखून काटे हमारे कपड़े भी साफ हो इस तरह अपने आप को स्वच्छ रखने से हमारा मन प्रसन्न रहेगा हम स्वस्थ रहेंगे और ताजगी अनुभव करेंगे हमारा घर साफ रहेगा तो हमें भी अच्छा लगेगा हमारे घर आने वाले लोग भी खुश होंगे यहाँ वहाँ थूकना कचरा और गंदा पानी डालना बुरी आदत है इससे गंदगी फैलती है गंदगी से बीमारियां होती है इस तरह की गंदगी न करने से हमारा पास पड़ोस साफ रहेगा मक्खी मच्छर नहीं होंगे वातावरण साफ सुथरा रहेगा हम सांस में शुद्ध हवा लेंगे हम सबका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा जहाँ स्वच्छता है वहाँ आरोग्य है और आरोग्य हमारा पहला सुख है त्यार मेरा गांव मेरा गांव पवित्र गोदावरी नदी के तट पर बसा हुआ है मेरे गांव के चारों ओर रमणीय पहाड़ियां हैं। मेरे गांव का नाम रामपुर है आजादी के बाद मेरे गांव ने बहुत तरक्की की है गांव के दक्षिणी हिस्से में पंचायत घर है पंचायत घर के ही गांव का पुस्तकालय और वाचनालय है मेरे गांव में एक बहुत पुराना और प्रसिद्ध राम मंदिर है सुबह शाम आरती के समय मंदिर में बहुत भीड़ होती है रामनवमी के अवसर पर मंदिर के पास भारी मेला लगता है मेरे गाँव में लगभग दो लोगों की आबादी है उनमें ज्यादातर लोग किसान है उनके अलावा गांव में लोहार कुम्हार बढ़ई दर्जी धोबी नाई आदि भी रहते हैं गांव के लोग बहुत सीधे सादे और मेहनती हैं। वे आज भी पुराने रीति रिवाजों को मानते हैं फिर भी उनके विचार प्रगतिशील है रामपुर गांव में एक प्राथमिक शाला है गांव में एक छोटा सा अस्पताल है वहा गाँव के मरीजों का बहुत कम पैसों में इलाज किया जाता है गाँव में चार पांच दुकानें हैं हर रविवार को गाँव में बड़ा बाजार लगता है गाँव में पशुओं की संख्या भी अच्छी है कुछ सब्जियां तथा दूध सहकारी समिति द्वारा शहरों में बिक्री के लिए भेजा जाता है कारगिल के युद्ध में गाँव का एक जवान शहीद हो गया था इससे मेरे गाँव का गौरव बढ़ गया है सचमुच रामपुर एक आदर्श गाँव है आगे विद्यार्थी मित्रों तो हवे आप समानार्थी शब्द का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए हर रोज हमेशा हर रोज सुबह उठता सुबह जल्दी उठ जाता हूँ पहाड़ पर्वत तो तुम्हारा बना चलो निम्नलिखित परिस्थिति के बारे में सोचकर अपनी राय लिखे हम देश की सेवा किस-किस प्रकार से कर सकते हैं तो हम देश की तरक्की के लिए काम करेंगे हम आगे ही आगे बढ़ने का हौसला रखेंगे हम पूरी धरती पर फैलकर देश का नाम ऊंचा करने के लिए कार्य करते रहेंगे हम देश की संपत्ति को कभी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे તો આ રીતે મિત્રો સરસ મજાનું સોલ્યુશન પૂર્ણ થાય છે તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરજો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત ઓલ ધ બેસ્ટ